बात सच्ची है मगर कड़वी है। हमारी सोच और पानी, ये दो चीज हमेशा साफ होनी चाहिए, क्योंकि खराब पानी हमारी तबीयत को बिगाड़ देता है और एक खराब सोच हमारी जिंदगी की। इसलिए अपने जीवन में अच्छी अच्छी सोच लेकर आइए, उन सोच के साथ आगे बढ़िए, क्योंकि जितना आप खराब चीज़ों के बारे में, बुरी चीज़ों के बारे में सोचेंगे, उतना ही आप उलझते चले जाएंगे और उतना ही ज़्यादा आप दुखी रहोगे। इसलिए कोशिश करें कि अपने विचारों को आप अच्छा बनाएं।